फेस्टिवल चल रहा है दिल्ली में। अमित चलेंगे क्या? इंडिया गेट फूड फेस्टिवल जाओ उनके साथ बनवा लो अभी जाके, जाओ मांगो। 10-11 बजे शुरू हो जाएगा, शुरू हो जाना चाहिए। खिचड़ी खाओगे? कैसे था आपको खिचड़ी? और कल आया था कि खिचड़ी को इंडियन फूड क्या बोलते हैं, कौन सा फूड वो कर रहे हैं इंडियन फूड। हाँ चालू है। जाओ बैंक जाओ, तुम्हें लेट हो गए। हाँ? विशाल तुम लेट हो गए, बैंक जाओ। हैं? बैंक जाओ, बैंक बैंक जाओ। आप जाइए, चले जाइए बैंक।